बेटा फिटकरी का पुरानी खांसी में भी कोई इलाज हो तो बताओ। क्यों नहीं, बदलते मौसम के चलते सूखी खांसी होना आम बात है। ऐसे में आप आधा ग्लास गुनगुने पानी में शहद और 2 चुटकी फिटकरी की भस्म डाल के दिन में 2 बार पियो, एक बार सुबह और एक बार शाम को। 2-4 दिन में ही आराम आ जाएगा। एक लोहे की कढ़ाई या तवे पे नॉर्मल फिटकरी का पत्थर रख दो, गैस ऑन कर लो और फ्लेम मीडियम रखो। देखते ही देखते 1 मिनट में फिटकरी मेल्ट हो जाएगी। जैसे ही फिटकरी पिघल जाए तो बस गैस ऑफ कर दो। आप देखोगे कि थोड़ी ठंडी होने पे ये दोबारा क्रिस्टलाइज हो जाएगी। बस अब इसे उसी तरह निकाल के इमाम दस्ते में थोड़ी कूट के मिक्सी कर लो। बस ये आपकी फिटकरी की भस्म रेडी है।